का है। लट्टू खेल रहा है। देख, इसके ऊपर तिरंगा बना के दिखा। मैंने बना क्या बना के दिखा? मैंने बनाया तो सबको लाइक करो। हाँ, सब लाइक करेंगे। बना। गाइस देखो, छोटू बना रहा है इंडियन फ्लैग। इंडियन फ्लैग मतलब तिरंगा बना रहा है क्यूब के ऊपर। चल बना। देखो गाइस, बना दिया है। छोटू ने तिरंगा बना दिया है। देखो गाइस, मैं अब तिरंगा बना दिया है। सारे जन फटाफट से लाइक करो। गाइस बना दिया गाइस। देखते हैं तिरंगा ऊपर रखने से कैसे चमकता है। देखो गाइस, कितना अच्छा दिख रहा है।